बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल रेमेडीज़ में। सो व्यूअर्स, आज हम आपके लिए लेकर आए बहुत अच्छी जो है रेमेडीज़। ये जो है खसखस, जो आपको पता है बहुत अच्छी है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और बहुत सारे जो है इसके बेनिफिट्स मिलते हैं। तो हम इसके फ़ायदे के बताएंगे और इससे एक अच्छी सी रेमेडी तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा कोई हमने एडिशन नहीं करना है, जस्ट सिर्फ 2 या 3 इंग्रेडिएंट्स के साथ हम इस रेमेडी को तैयार कर सकते हैं। तो इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि आने वाली ऐसी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको अच्छी अच्छी जो है मालूमात इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जिस तरह आजकल बढ़ती हुई ठंड है और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा सीजनल एलर्जी हो रही है, जैसे आलूदगी वगैरह, स्मोक वगैरह, इससे बहुत डस्ट हो जाती है और हमें जो है नुकसान देती है। तो इसके लिए हम जो है एक रेमेडी बनाएंगे, ख़ास तौर पे जिससे अभी मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है और जो है आवाज़ बिल्कुल बंद हो गई है, बैठ गई है। तो मैंने भी इस टी का इस्तेमाल जो है रात से ही शुरू किया है और मज़ीद भी अभी 2 दिन में और इसका इस्तेमाल करूँगी ताकि मेरी आवाज़ और बेहतर हो जाए। कल से कुछ बेहतर हुई, अब आगे और बेहतर हो जाए और मेरा गला बिल्कुल सही हो जाए। और जो कफ़ हो रही है मुझे, खांसी जो फेफड़ों से उठ रही है, उसमें भी इससे फ़ायदा होगा। तो आपने जो है सिर्फ, आपको पता है कि घर में मौजूद होती हैं इंग्रेडिएंट्स और सर्दी में चाय पीने का शौक़ तो सबको ही होता है। तो आपने बिल्कुल जो है इसी तरीके से चाय बना दी है। जैसे हमारे पास चाय बनती है, केवा बना लें तो उसमें दूध का इस्तेमाल कर लें, या जो दूध में ही पत्ती और चीनी मिक्स करते हैं तो उसमें ही जैसे चाय बनाते हैं वैसे आप अपने तरीके से बना सकते हैं। सिर्फ आपने 1 चुटकी लेके खसखस की उसमें ऐड कर देनी है पकने से पहले, ताकि वो भी उसमें पक जाए। 1/2 टेबल स्पून आप समझ लें कि आपने चाय के अंदर ऐड करना है। चाय में जैसे पत्ती और चीनी ऐड होती है, इसी तरह जो है आपने ज़रा सी जो है 1 चुटकी खसखस का इसमें डाल देना है, या 1/2 टेबल स्पून इसमें ऐड कर लें पकने तक। उसके बाद आप पी लें, रात को सोने से पहले कहवे में पी लें या चाय में पी लें। बहुत अच्छी जो है आपको इससे रिलीफ, नींद आएगी, जो भी गले के मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे और कफ़ वगैरह जो है वो भी ख़त्म हो जाएगी आपकी इसके पीने से। और इंशाल्लाह आप जो है दुआओं में याद रखेंगे, किसी तरह की भी कफ़ है वो इससे चली जाएगी। बलगमी या खुश्क, जैसे भी आपको गला ख़राब है वो सही हो सकता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताना है। अपना ख्याल रखें, दुआओं में हमें ज़रूर याद रखा करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें। ओके व्यूअर्स, अल्लाह हाफ़िज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।